भाई लोग BMW मर्सिडीज को महंगा बताते हैं। इस शेख ने ये फैल्कन खरीदा है, वाइट फैल्कन, पूरे 2 करोड़ रुपए का। क्या मर्सिडीज और क्या BMW और क्या पोर्शेस क्या किया। भाई शौक हो तो ऐसा, बहुत शौक देखे हैं मैंने, लेकिन जैसा ये लोग शेख लोग शौक करते हैं, ये शौक के आगे पैसों को नहीं रखते बिल्कुल भी। इनके लिए शौक बड़ी चीज़ है। ये वाइट फैल्कन इसने खरीदा है 2 करोड़ रुपए का। पाकिस्तानी करेंसी में हो गया ये लगभग 6 करोड़ रुपए का। कोई शौक हो तो है ज़बरदस्त। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह।